नमस्कार दोस्तों, अभी हम हैं सेक्टर 2 ग्रेटर नोएडा वेस्ट में और आप देख रहे हैं लग्जरी प्रोजेक्ट निराला ट्रायो का लेटेस्ट अपडेट। अगर आपने इस प्रोजेक्ट में घर लिया हुआ है या लेना चाहते हैं तो प्रोजेक्ट से रिलेटेड नए नए अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। प्रोजेक्ट में कुल 3 टावर है और तीनों टावर का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो गया है, फिनिशिंग वर्क चल रहा है। साथ ही फ्लैट के अंदर टाइल्स लगाने का काम चल रहा है। लिफ्ट लॉबी में रिसेप्शन एरिया में इंटीरियर का काम हो रहा है। टावर्स में लिफ्ट इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। स्टेयर पर स्टोन और रेलिंग लगाया जा चुका है। प्लम्बिंग का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट है। बाथरूम में टाइल्स लगभग लगाया जा चुका है और नॉन टावर एरिया का काम भी काफ़ी तेज़ी के साथ हो रहा है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो में दिए गए नंबर पर कॉल करें।